अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। यार मैं एक आप लोगों के लिए एक ऐसा अथेंटिक प्लेटफॉर्म लाया हूँ और उसके ऊपर आप लोग यार कम से कम 50-60 डॉलर इजीली कमा सकोगे। ऐसा नहीं कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी या बहुत ज़्यादा वक्त लेना पड़ेगा या बहुत ज़्यादा वक्त देना पड़ेगा या फिर आप लोगों की इन्वेस्टमेंट होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे एयर ड्रॉप्स हैं और ये एयर ड्रॉप्स होते हैं ना, ये तकरीबन 95% रियल होते हैं जिस पे आपको मिलते हैं। आप एक दफ़ा इस पर ट्राई करें, थोड़ा सा वर्क करें यार, यकीन माने अगर आप इस पर ट्रस्ट करते हैं ना जो मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मैं बहुत सी सर्च करने के बाद आप लोगों के पास ये लेके आऊँ। वैसे आपको पता है मेरा टॉपिक जो है वो क्रिप्टो करेंसी पर है, क्रिप्टो करेंसी के कॉइन्स होते हैं उन पे है, ठीक है, ऊपर मैं वीडियो बनाता हूँ। लेकिन ये जो कॉइन है ना, इसका एयर ड्रॉप जो कि अभी लिस्ट भी नहीं हुआ, ठीक है, लिस्ट हो रहा है, बिट गेट पे लिस्ट हो चुका है, लेकिन दूसरी जब एक्सचेंजेस पे आएगा ना, इसकी वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी। जब इस पर ट्रेड होगी, इसकी सप्लाई ज़्यादा होगी, देन फिर जाके आप लोगों ने अभी इस एयर ड्रॉप पे हिस्सा लेना है। हिस्सा लेने के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको एक मोबाइल की ज़रूरत है। तो उस पर काम कैसे करना है, कैसे जुगाड़ लाना है, उसे इंक्रीज़ करने के लिए जितने ज़्यादा इंक्रीज़ होंगे, यकीन माने आपको उतने ज़्यादा एयर ड्रॉप मिलेंगे, उतना ज़्यादा प्रॉफिट होगा। यार मैंने बहुत सारे बंदों को देखा है, मैं देखें बहुत सारे बड़े बड़े यूट्यूबर्स की वीडियो देखता हूँ और बहुत सारे ऐसे यानी कि अथेंटिक वेबसाइट्स होती हैं जिन पे सर्च करके, ठीक है, सिर्फ यूट्यूबर्स पे नहीं मैं यकीन करता, और मैं अपनी तरफ से मुख्तलिफ वेबसाइट पे सर्च भी करता हूँ, जिसको मैं गूगल पे जाके उसकी रेटिंग भी चेक करता हूँ कि आया यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन दी जाती है वो ठीक भी है कि नहीं ठीक। फिर जाके मैं आप लोगों के पास ये इन्फॉर्मेशन लाता हूँ ताकि आप लोगों को फ़ायदा हो सके, आपका टाइम ज़ाया ना हो। देखें हमारा टाइम जैसे कीमती है वैसे आप लोगों का भी टाइम कीमती है। मैं चलता हूँ बैल पर, वीडियो लंबी नहीं करता, वहाँ पे बताता हूँ किस तरह इस एयर ड्रॉप में आपने शामिल होना है, क्या काम करना है। मोबाइल की स्क्रीन पर आता हूँ। मोबाइल की स्क्रीन पे जाने के बाद आपने प्ले स्टोर पे चला जाना है। अगर आपके पास एंड्रॉयड है, आईफोन है, तो जिस हिसाब से आप ऐप डाउनलोड करते हैं वहाँ पे जाना है। आपने क्या काम करना है, क्योंकि पाकिस्तान में यहाँ पे टेलीग्राम चलता नहीं, इस वजह से आप लोगों ने सबसे पहले जाके वीपीएन डाउनलोड कर लेना है। चाहे वो जोग हो, ठीक है, या फिर आप लोग कोई भी वीपीएन अच्छा सा डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर थंडर जो है आजकल चल रहा है, ठीक है, वो बहुत ज़बरदस्त वीपीएन है। ये वीपीएन डाउनलोड कर लें, ठीक है, यहाँ पे आता है, मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉलेड है, ठीक है, ये आपने डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद जाके आप लोगों ने टेलीग्राम को ओपन करना है, ठीक है। टेलीग्राम मेरे पास है, यहाँ पे ऑलरेडी पड़ा हुआ, मैंने उस पर अकाउंट बनाया क्या, मेरे पास तो शुरू से है। आप लोगों ने टेलीग्राम पे चला जाना है, ठीक है। आपके पास ये बोर्ड आएगी, ठीक है। अब इस बोर्ड पे आपने कैसे काम करना है, क्या सीन है, नीचे वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे लिंक होगा, उस पर क्लिक करना है, या फिर कमेंट्स बॉक्स में फर्स्ट पे पिन हुआ होगा ये मेरा लिंक, ठीक है, आपने इस पे जाके क्लिक करना है। यार अब आप लोग सोच रहे होंगे यार ये फेक होता है, दिस डैड कैसे मिलेंगे, नहीं हो सकता, अगर हर बंदे को 100 डॉलर या 50 डॉलर दे तो लाखों के हिसाब से लोग होते हैं, तो इन्हें क्या फ़ायदा। यार इन्हें फ़ायदा होता है, ये अपने यानी कि जो कॉइन है ऐसे प्रमोट करते हैं, प्रमोट करने के बाद जब ये लिस्ट होता है ना, लोग उस पर इन्वेस्ट करते हैं, उसमें से आपको अगर 10% दे दें, वो 10% भी आप लोगों को देना, तो आप लाखों लोग अगर 100 डॉलर भी यहाँ से लेना तब भी उनका 10% पूरा नहीं होता, लोग इतनी इन्वेस्ट करते हैं। खैर छोड़ें, ये एक अलग टॉपिक है। आप लोगों ने क्या काम करना है यार, जब आप आएंगे लिंक पे क्लिक करेंगे, आपकी तरफ इस तरह का ओपन हो जाएगा, ठीक है। आपने यहाँ पे 3 डॉट पे क्लिक करना है, ओपन बॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ओपन बॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इससे क्लिक करना है यहाँ पे, ये ऑटोमेटिकली आपको वेबसाइट पे ले आएगा, ठीक है। या वेबसाइट पे लेके आएगा, आपका कनेक्ट हो जाएगा टेलीग्राम के साथ। ये जब ये कनेक्ट होगा आपके पास 100 रिवार्ड होंगे, ठीक है। ये आप जितने टास्क कंप्लीट करेंगे, जितने इनवाइट फ्रेंड करेंगे, वो यहाँ पे सारे आते जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे जो छोटे छोटे इन्होंने टास्क दिए हैं ये सारे आपने कंप्लीट करने हैं, ठीक है। अब ये छोटे छोटे टास्क हैं, ये कंप्लीट करने के बाद आप लोगों को एक और बताऊंगा जिससे ज़्यादा अर्निंग होगी, वो किस तरह होगी वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पे आप प्ले अर्न, ठीक है, बूम कोई भी टोकन है या बूम्स हैं, ये आप लोग इसे ओपन करेंगे, 50 आपको कैश टोकन मिलेंगे, ठीक है। हम इसे ओपन करते हैं, स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। अब देखें यहाँ पे ये एक कोई और बॉट ओपन हो गया, आप ऐसे क्लिक करेंगे, यहाँ पे बेबी बुल जो भी है, ठीक है, इस तरह वो यहाँ पे ऐड होते जाएंगे। वेल हम इस पे काम क्या करेंगे, हम इसे बैक कर देंगे, ठीक है। ये कैट की सूरत हाल में है, ठीक है, वो आपको उसी यानी कि कैट टोकन जो है वो आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर हम जाते हैं, ये आप देखें आपने ये टास्क कंप्लीट किया है तो आपको 50 टास्क यानी कि टोकन मिल चुके हैं, एक टास्क में ऐड हो चुके हैं। उसके अलावा ये जितनी भी आपके पास मिल रही है ना, ये सारी कंप्लीट करनी है। अब यहाँ पे लिखा है कंप्लीट टॉप एप्स एंड कुल क्वेश्चन, यानी कि जो भी लिखे हैं क्वेश्चन है या कुछ भी है, क्वेस्ट है, जो भी है, आप लोगों ने इसे चेक वाले ऑप्शन पे करें, आपको 750 से प्लस कैश टोकन मिलेंगे। इसी तरह यहाँ पे नीचे है, जैसे कि यहाँ पे इनका एक चैनल है, ठीक है, आपने इसे ज्वाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है, उन्हें ज्वाइन करते जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे ज्वाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ऐसे, देन बेशक आप रिमूव ना करें, अच्छी बात है, क्योंकि वो फिर बाद में ट्रेस कर लेते हैं। आपने बैक जाना है यहाँ पे, फिर आपको वो और 50 जो टोकन होंगे वो आपको मिल जाएंगे। यहाँ करेंगे तो देर बाद ये अपडेट हो जाएंगे, ठीक है, कुछ टाइम बाद भी अपडेट होते हैं और इंस्टेंट भी अपडेट हो जाते हैं। इसी तरह इनके चैनल है, जैसे कि सब्सक्राइब करें इनके यूट्यूब चैनल को, जाके सब्सक्राइब करेंगे, 100 आपको कैश टोकन मिलेंगे। उसके अलावा और भी चैनल्स हैं, ट्विटर के चैनल्स को आप सब्सक्राइब करेंगे या फिर फॉलो करेंगे, आपको 50 मिल जाएंगे। उसके अलावा इंस्टाग्राम पे करेंगे, अगर आप लोग एक फ्रेंड इनवाइट करते हैं तो आप लोगों को 100
कैश टोकन मिलेंगे। एक फ्रेंड इनवाइट करें, चाहे वो वर्क करे या ना करे, ठीक है। उसके अलावा 5 करेंगे तो 5 को कैश टोकन मिलेंगे, 10 करेंगे 1000 मिलेगा। इसी तरह आप लोग ये टोन के साथ इससे कनेक्ट करेंगे 2000 रुपये, यानी कि टोन जो वॉलेट है ना, टोन वॉलेट या फिर उसके टोन वॉलेट है, ये कॉइन है, आई डोंट नो, मैं काफ़ी टाइम बाद आ रहा हूँ मार्केट में, ठीक है। तो उसके साथ अगर या उसके उसके ज़रिए आप टोन के ज़रिए ट्रांजैक्शन करेंगे ना, आपको 2000 कैट कॉइन मिलेंगे, सही है। उसके अलावा इन्होंने बताया यहाँ पे बिट गेट वॉलेट के साथ आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। वहाँ पे प्री लिस्ट हुआ है, अभी अभी पूरा लिस्ट नहीं हुआ, प्री लिस्ट हुआ है, ठीक है ना। मार्केट में आएगा, यानी कि वो बिट गेट पे लिस्ट होगा, अभी प्री लिस्ट हुआ है, ठीक है। उसके अलावा आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पे फ्रेंड्स वाले ऑप्शन पे जाएंगे, जितने भी फ्रेंड्स होंगे यहाँ पे आप क्या आ जाएंगे। आपने क्या काम करना, देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ। अब आप लोगों ने अर्निंग ज़्यादा करनी है, आप लोगों ने डॉलर करने, आपको इंस्टेंट तो नहीं मिलेंगे, ठीक है। आप जितनी ज़्यादा इस पे अर्निंग करेंगे, ठीक है, जितने ज़्यादा यानी कि कैश टोकन हासिल करेंगे, जब वो लिस्ट होता जाएगा, यकीन माने आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, जितने ज़्यादा हासिल करेंगे। अब देखिए जैसे कि इंस्टर जो है, बहुत सारे लोग उस पर काम कर रहे हैं, काफ़ी टाइम हो गया। ये ऐसा नहीं है कि ये काफ़ी टाइम लेगा, ये थोड़ा सा टाइम लेगा, लेकिन ये फौरी तौर पे लिस्ट हो जाएगा, ठीक है। जब लिस्ट होगा आपको उसकी 100% मिलेगी। अब हैमस्टर वाले कभी बोलते हैं लिस्ट होगा, दिस दैट ये वो, अगर तो वो लिस्ट हुआ, लिस्ट हो जाएगा, लेट होगा लेकिन हो जाएगा। उसकी ऑलरेडी इतनी ज़्यादा यानी कि पब्लिक हो चुकी है ना, आप सोच भी नहीं सकते, उन्होंने इतना पैसा बना लिया होगा एडवर्टाइजमेंट से। लेकिन वो जब लिस्ट होगा, जिनके पास जितने भी टोकन पड़े हैं उनको लाजमी पेमेंट मिलेगी। इसी तरह ये कैट है, कैट इससे अच्छा है, ठीक है। ये लिस्ट होता जाएगा, आप लोगों को लाजमी ज़्यादा नहीं होगी, कम अज़ कम आप $100 से ऊपर ही बनाओगे। यार आपका तो टाइम वेस्ट नहीं हो रहा ना, आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा, ट्रस्ट करना पड़ेगा, देन जाके आप करोगे। वेल, इनवाइट फ्रेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, जितने भी आपके फ्रेंड हैं उनकी तरफ आप यहाँ पे उन्हें फॉरवर्ड करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे करता हूँ उन्हें, ठीक है, फॉरवर्ड करता हूँ, ये ज्वाइन करते जाएंगे, आपके इस पे फ्रेंड्स में आते जाएंगे। आगे वो काम करें ना करें उनकी अपनी मर्जी, आपको यहाँ पे वो मिलते जाएंगे कॉइन्स। अब आप लोगों ने कैसे करना है, अब आप लोगों ने फेक बनाना है टेलीग्राम, ठीक है। जितने भी घर में नंबर है ना, उस पर ये VPN डाउनलोड करके अपने मोबाइल में एक डिलीट करो, दूसरे नंबर से बना के फिर उस लिंक के जरिए ज्वाइन कर लो। जितने भी नंबर आप, वैसे भी आप लोग गूगल पे जाओगे, आप टेम्परेरी नंबर लिख लो, ठीक है, टेम्परेरी फ़ोन नंबर कुछ भी ले, टेम्परेरी फ़ोन नंबर लिख लें फॉर टेलीग्राम। तो आपकी तरफ बहुत सारे ऐसे आ जाएंगे, यानी कि नंबर तो बहुत सारे आ जाएंगे, इनमें से कुछ नंबर आपको लगेंगे, कुछ नंबर नहीं लगेंगे जिसके ऊपर टेलीग्राम बनेगा, ठीक है। जो भी नंबर आएंगे जिनके ऊपर टेलीग्राम बनता है, आप उस लिंक के जरिए ज्वाइन करें, साथ डिलीट कर दें। या फिर कुछ सब्सक्रिप्शन होती है, आप तकरीबन 50-100 रुपये में वो सब्सक्रिप्शन खरीद लें, ठीक है। उसमें से अनलिमिटेड नंबर होते हैं, उनमें से बना के आप डिलीट करते जाएं टेलीग्राम। ये भी काम हो सकता है अगर करना चाहें तो आप। इसके लिए खैर अगर आप चाहते हैं किस तरह सब्सक्रिप्शन ली जाती है, किस तरह सब्सक्रिप्शन ली जाती है, कहाँ से ली जाती है, वो आप बताइएगा, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो बना देंगे। फ़ोन नंबर आपको फ्री मिलेंगे और काफ़ी ज़्यादा आपको नंबर मिलेंगे, उस पर जितने मर्जी टेलीग्राम के अकाउंट बनाएं, ठीक है, उसके साथ ज्वाइन करते जाएँ और आपको बेशुमार यहाँ पे, यानी कि अगर फॉर एग्जांपल आप 10 बंदे लाते हैं तो 1000 आपको टोकन मिलते हैं। क्या पता जब ये लिस्ट हो इसकी वैल्यू कितनी हो, ठीक है। हो सकता है 0.1 USD हो सकता है $1 हो, तो फिर आपको उस हिसाब से पेमेंट मिलेगी, और मिलेगी ज़रूर। ये आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा। इंशाल्लाह जो भी मैं ये ड्रॉप लाऊंगा आपको थोड़े टाइम बाद पेमेंट मिलेगी, लेकिन मिलेगी ज़रूर और अच्छी खासी मिलेगी। आप लोग इस पर ट्रस्ट करते हैं तो आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, ताकि हम डेली बेसिस पे इसी तरह के एयर ड्रॉप्स लेके आते हैं, जिससे आप लोगों को कम अज़ कम कुछ ना कुछ फ़ायदा हो, लेट हो लेकिन फ़ायदा ज़रूर हो।